नमस्कार साथियों। आज हम हाईकोर्ट एलडीसी की टाइपिंग के बारे में बात करेंगे। तो मैंने हाईकोर्ट एलडीसी की टाइपिंग दे रखी है, तो मैंने वहाँ क्या गलतियाँ की, इस कारण मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो इन गलतियों को आपको मैं बताना चाहता हूँ, कहीं आप वो गलतियाँ करके सिलेक्शन से बाहर न हो जाओ। तो उसके बारे में आपको संपूर्ण जानकारी दूंगा, तो ध्यान से सुनिए। किस प्रकार टाइपिंग करनी है, कितनी स्पीड चाहिए, कितने की एक्यूरेसी रखनी है, और जो एफिशिएंसी है उसको किस प्रकार करना है, और कौन सा टाइपिंग सॉफ्टवेयर आपको यूज़ करना है, तो उन सब के बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा। तो उससे पहले आपको बता दूं, हिंदी इंग्लिश में आप 5-5 मिनट की टाइपिंग होगी। दोनों के बीच आपको 3 मिनट का टाइम मिलेगा और 25-25 नंबर का होगा। तो कोशिश यही करनी है कि 25 में से 25 नंबर आए। अब मिनिमम वाला की और ध्यान आपको नहीं देना है। और एफिशिएंसी में आपकी 10 मिनट की होगी, तो कोशिश यही करना है 50 में से 50 है, ये तो पक्के होनी चाहिए 50 में से 50। चलो, टाइपिंग में तो 1-2 नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है। फ़ॉन्ट का सभी को पता है, कुर्ती देव और कैलिबरी, और 8000 की स्टॉक्स चाहिए। यानी आपको मिनिमम जो मार्क्स है वो लाने के लिए आपको 26.6 की स्पीड चाहिए, और मैक्सिमम के लिए उसके बारे में अपन बात करेंगे आगे। तो इसके बारे में आपको बता दूं, हाईकोर्ट एलडीसी में क्या क्या जो रिस्ट्रिक्शन रहते हैं उसके बारे में आपको बताता हूँ। जैसे आपके बैक स्पेस काम नहीं करता है, आपने वर्ड टाइप कर दिया, वो टाइप हो गया। उसके बाद जो स्कॉलर होता है ऊपर नीचे खिसकाने के लिए पैराग्राफ, वो आप को ऑटो नहीं होता है, आपको ही खिसकाना होगा, तो उसमें भी आपको टाइम लगेगा। और वर्ड हाईलाइट है, जो वर्ड हाईलाइट होते हैं वो हाईलाइट नहीं होगी, आपको लाइन पर पूरा ध्यान रखना होगा, फोकस रखना होगा। इसके लिए मैं आपको बता दूँ, यदि इसकी आपको प्रैक्टिस करनी है, इन तीनों चीज़ों की प्रैक्टिस करनी है और सॉफ्टवेयर आपको चुनना है, तो मैं आपको सभी जो हाईकोर्ट एलडीसी मैं यही बताता हूँ, ये जो सोनी का सॉफ्टवेयर यूज करता है, टाइपिंग सॉफ्टवेयर जो टाइपिंग ट्यूटर है, यदि सोनी वाला आपने यूज कर लिया तो आपके ये मान के चलो, आप लगभग जो आपके कंपटीशन में है उनसे आगे चले गए। सोनी का टाइपिंग ट्यूटर है वो बहुत ही बेस्ट है। सोनमा वगैरह, ये इंडिया टाइपिंग ट्यूटर, इन सभी को छोड़ दीजिए, मेरा तो यही मानना है। तो सोनी का आप जो पे वर्जन होता है वो डाउनलोड कर लीजिए, और की वगैरह आएगी उसे डाल के पेमेंट कर दीजिए आप, 1 साल का या 6 महीने का, जो भी आपके सूटेबल हो। तो सोनी वाला मुझे तो बहुत अच्छा लगा। उसके अंदर हाई कोड मोड होता है, तो हाई कोड मोड के अंदर लेके आप टाइपिंग कर सकते हो। बहुत ही एक बार आप कहीं किसी दोस्त के पास होगा या करके देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा, और मैं गारंटी लेता हूँ आपको सिलेक्शन की ओर ये सोनी टाइपिंग ट्यूटर है वो लेके जाएगा। इसके बारे में बात करते हैं, टाइपिंग में आपको क्या ध्यान रखना है। टाइपिंग में आपको ध्यान रखना है एक्यूरेसी। एक्यूरेसी आपकी है वो 95% से ज़्यादा होनी चाहिए, यह ध्यान रखना। यानी यदि टाइपिंग आपकी स्पीड कम है तो स्पीड की ओर ध्यान मत दो, सबसे पहले आप ध्यान दो आपकी एक्यूरेसी कितनी आ रही है। शुरुआत में आप यदि स्पीड बढ़ाने की कोशिश करोगे तो एक्यूरेसी नहीं आएगी, तो फिर आपकी गड़बड़ हो जाएगी। और सबसे बड़ी गलती मैंने भी यही की थी, मैंने एक्यूरेसी की ओर ध्यान नहीं दिया और मेरे नंबर कम आ गए थे, इस कारण मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। और मैंने एफिशिएंसी में भी बहुत सारी गलतियाँ की, आपको मैं बताऊंगा क्या आपको गलतियाँ नहीं करनी। तो सबसे पहले तो आपको हिंदी और इंग्लिश के अंदर ये ध्यान रखना ही है, एक्यूरेसी 95% होनी चाहिए। और जो या सोनी वाला आप डाउनलोड नहीं कर सको तो इतना ध्यान रखा, बैक स्पेस वहाँ बैक स्पेस कीबोर्ड से निकाल ही दो, यूज़ मत लो। और जो वर्ड हाईलाइट है उसको आप यूज मत लो, और जो स्कॉलर है वो ऑटो मत रखो, आप खुद किसको, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। और सोनी वाला हो सके तो सोनी का ख़रीद लो, आपको बहुत ही हेल्पफुल रहेगा, और इसके अंदर एफिशिएंसी भी आ जाएगी। इसके बाद अपन बात करते हैं, तो इन तीनों चीज़ों का ध्यान रखना है। और आपको पूरे में से, यानी टाइपिंग के अंदर 50 में से 50 नंबर लाने हैं, तो आपको कितने की स्पीड चाहिए। तो मैं आपको बता दूं, आपको लगभग 62 की स्पीड है वो पर वर्ड मिनट चाहिए 50 में से 50 नंबर लाने के लिए। तो कोई ज़्यादा स्पीड है नहीं, हो सकता है आराम से हिंदी इंग्लिश में आप ज़्यादा कर लो, हिंदी में थोड़ी कम होगी तो भी आपके हो जाएगा। तो इन चीज़ों को आप ध्यान रखना है, और टारगेट ये लेकर चलना है कि 23 नंबर है वो मैं इंग्लिश के अंदर लाऊं और 22 नंबर है वो हिंदी के अंदर लाऊं। इतने तो मैं कम से कम लाऊं ही लाऊं, तो इस पर ध्यान रखना है।
और डिप्रेशन में नहीं आ रहे हैं, बार बार टेस्ट नहीं देना है। और दिन के अंदर आपको जैसे आपने 30 से 40 मिनट टाइपिंग कर ली या 1 घंटे तक टाइपिंग कर ली, तो बीच में आप 1 घंटे का गैप दे के फिर टाइपिंग करना। बार बार यदि आप टाइपिंग करोगे तो आपकी एक्यूरेसी गिरेगी, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। हो सके तो 30-40 मिनट करके फिर 1 घंटे गैप दे देना, फिर 30-40 मिनट करके 1 घंटे का गैप दे देना। और एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, आप टाइपिंग ज्वाइन कर लो या अपने दोस्तों के साथ टाइपिंग करो। जैसे 5-7 लोग हैं पास में बैठ के यदि आप टाइपिंग करोगे तो आपका हौसला बना रहेगा, उस हॉल के प्रेशर को आप झेल पाओगे। यदि अकेले टाइपिंग करोगे तो मैं गारंटी लेता हूँ हॉल के अंदर आप टाइपिंग कर ही नहीं पाओगे। यही मेरे साथ हुआ था, मैंने अकेला टाइपिंग की तो हॉल में जाने के बाद बहुत सारे लोगों को देखा तो हड़बड़ी में मेरी स्पीड एक्यूरेसी सब गिर गई थी। इस कारण मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। ये जो आपको पता है, इन चीज़ों का ध्यान रखना है। इसके बाद मैं आपको बता दूं, एफिशिएंसी आएगी, उसके अंदर आप MS वर्ड आएगा, MS वर्ड में आएगा। तो जो हाई कोर्ट की एफिशिएंसी होती है वो बहुत ही मतलब डीपली होती है। बहुत से अपन फंक्शंस का पता ही नहीं होता है। बहुत सारे जैसे 5-7 क्वेश्चन तो इस प्रकार आएंगे, अब बहुत आसान होगी, 2-3 क्वेश्चन बहुत ही हार्ड होंगे। तो आपको MS वर्ड का डीपली अध्ययन करना है। यानी आप यूट्यूब के माध्यम से या कोचिंग ज्वाइन करके आपको MS वर्ड के किसी भी फंक्शंस को, टूल बार को नहीं छोड़ना है। उन सभी के जितने भी पॉइंट होते हैं उन सबको ध्यान रखना है, कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है। और होस्ट का तो मैं आपकी MS वर्ड की क्लास यूट्यूब पे लगा दूँ, तो बार बार यूट्यूब को चेक करते रहना आपको और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। और इन चीज़ों का ध्यान रखना है। और ये ध्यान रखना है कि दक्षता परीक्षा में आपके 50 में से 50 नंबर आएंगे, तभी सिलेक्शन की रेंज में होंगे। क्योंकि दक्षता में यदि आपके कम नंबर आ गए, सिलेक्शन की रेंज से बाहर हो सकते हो। तो मेरा तो यही कहना है, सोनी टाइपिंग ट्यूटर है वो डाउनलोड कर लो, या डाउनलोड कर लो, पैसे नहीं लगते। एक बार आपको ट्रायल देगा, ट्रायल लेके देख लो, या सही नहीं लगे तो अनइंस्टॉल कर देना। इसके बाद आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है, कोचिंग ज्वाइन करनी है, एफिशिएंसी की भी कोचिंग ज्वाइन करनी है। और टाइपिंग की विशेष तौर से या तो कोचिंग ज्वाइन कर लो या दोस्तों के साथ टाइपिंग करो, तभी आपका जो हॉल का प्रेशर है वो उसको आप झेलने की शक्ति लोगे। और यदि अकेले टाइपिंग करोगे तो दिक्कत होगी। तो मेरे साथ यही हुआ, मैंने एफिशिएंसी अच्छे से नहीं की और अकेले टाइपिंग की, स्पीड अच्छी थी लेकिन हॉल का प्रेशर नहीं झेल पाया। और जो मुझे नहीं पता था कि एक्यूरेसी इतनी रखनी है, एक्यूरेसी मेरी 90 के आसपास आती, तो वहाँ प्रेशर के कारण मेरे 70-80 के आसपास आ गई। इस कारण मेरे टोटल ही नंबर है वो 100 में से 65 नंबर आए थे। इस कारण मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो आपको यही टारगेट लेके चलना है कि मेरे 95+ नंबर लाने हैं। धन्यवाद साथियों।